हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ताज़ा समाचार में। चलिए जानते हैं तुझ के मौसम का हाल। अगले 24 घंटों में आंधी तूफान के साथ इन जिलों में होगी भारी बारिश। मौसम विभाग का जारी अलर्ट। देश में एकदम से बदले मौसम की वजह से उत्तर भारत के कई हिस्सों में घने कोहरे की चादर देखी जा रही है। वहीं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने दिल्ली, हरियाणा और चंडीगढ़ समेत देश के कई राज्यों में अगले 2 दिनों तक भारी बारिश और ओलावृष्टि की चेतावनी जारी की है। वहीं दिल्ली में आज न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। दिन में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। वहीं भुवनेश्वर में कुछ हिस्सों में घने कोहरे की मोटी परत छाई रहेगी। पंजाब के पटियाला जिले के राजपुरा शहर में भी घना कोहरा छाया रहेगा। पश्चिम बंगाल के हुगली जिले में रविवार सुबह घने कोहरे की स्थिति दर्ज की गई है। बता दें कि घने कोहरे के कारण ट्रैफिक जाम हो रहा है। ड्राइवरों को गाड़ी चलाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। मौसम विभाग ने 18 से 25 फरवरी तक उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश और ओलावृष्टि की चेतावनी जारी की है। इन राज्यों में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, चंडीगढ़, हरियाणा और लद्दाख शामिल हैं। मौसम विभाग के अनुसार 18 फरवरी को हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में ओले गिरने की संभावना है। पंजाब और हरियाणा, उत्तर प्रदेश में भी इस दौरान ओलावृष्टि हो सकती है। इसके साथ ही कुछ इलाकों में आंधी चलने का भी अलर्ट जारी किया गया है। वहीं मौसम विभाग ने लोगों को सलाह दी है कि वे मौसम की चेतावनी को दिमाग में रखते हुए सुरक्षित घर से निकलें। दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जिस भी राज्य से जिस जिले से वीडियोस को देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं ताकि आपके ज़रिए कि आपके राज्य की मौसम की ताज़ा अपडेट हम आपको दे सकें।